जब मैंने अपने दोस्त से पूछा कि तेरा क्या प्लान है आज चॉकलेट डे पे, तो उस बेचारे ने एकदम दर्द भरी आवाज में मुझसे बोला, भाई रोज डे पर ना किसी ने रोज लिया, प्रपोज डे पे ना किसी ने जवाब दिया, चॉकलेट डे पे चॉकलेट तो छोड़, मेरे हाथ से लगता है कोई गुड़ भी नहीं लेगा। तो इसकी ये बात सुनकर मुझे ऐसा लगा कि हाँ, बात तो इसने सही कही। तो अब जो मैंने भी चॉकलेट खरीद के रखा था, अब मैं उससे बना रहा हूँ चॉकलेट सैंडविच। कुछ नहीं, बड़ा आसानी से बनाना, बस ब्रेड के बीच में चॉकलेट भरो, फिर पैन या फिर सैंडविच मेकर में दोनों साइड से अच्छी तरह से टोस्ट कर लो। बस इसे टोस्ट करने से पहले थोड़ा सा बटर या फिर घी लगा लेना और ऊपर से डाल दे रहा हूँ थोड़ा सा चॉकलेट सिरप। और जिसको जरूरत है ये रेसिपी की, ये वीडियो उसके साथ शेयर करो। और अगर ये रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर